तो बुरा नहीं रहा यार, लेकिन नहीं अब तो बेहतर हो गया बहुत ज्यादा। बहुत अच्छे ब्रो। ये अच्छा ये नंबर 4 ने कराई ना? हाँ। कॉम्प्रे कॉम्पिटिटिव का आईजीएल है। ओए आस पे आस पे। ताची यहाँ पे आ जा। Watch out! चलो चलो चलो। ब्रो बंदे भाग करते हैं नंबर 4। कोई राइट पे भाई ऊपर बंदे हैं। राइट पे ऊपर बंदे Watch हैं out! आगे की तरफ। अच्छा आना ही ओए क्या? अच्छा ये खत्म करके फिर आओ। एक और ना होता। Marked a location. ये तो ब्रो डरा रहे हो आप। मैं उसके सामने ही लूट रहा हूँ। ब्रो ऊपर बंदे हैं चलना वरना ये क्लोजिंग कर देंगे। अभी दूर है फिलहाल। आ जाओ ताची। कहाँ जा? हाँ। ब्रो मेरे से 40 ले लेना आप। मैं दूर से ब्रश मार रहा था इधर से। तो बंदे वहां पे। नाइस नाइस नाइस। मेरे को किल नहीं मिले रहे मेरे। हाँ नजर नहीं आ रहे मगर होने तो चाहिए। है मगर नजर नहीं आ रहे। तो मुझे एक किल नहीं मिला मेरा। हिताची मेरे पे रखना हार्ट पी रखते हो 2 मिनट के लिए। मैं थोड़ा आगे जाऊँ। Watch out! यहाँ ही नॉक कोई करा भी था। नहीं। मैं देखता हूँ रुक जा। कहीं पे ही पड़ेगी। Marked a location. बैकपैक ही नहीं है रे। हाँ। ब्रो आपको 70 गोलियां चाहिए? मेरे से ले लेना आप। मेरे भी 2 ही है मुझे भी आता है मतलब।
बंदे बंदे। नंबर 3 ब्रो, पहले आप गोलियां ले लो, लेफ्ट पे बंदे। क्या बता मैं शहीद हो जाऊं। ब्रिज वाली साइड। गिरा। ओ ये भाग रहा है। मार्क मार्क मार्क। ये तो नो फ्रेश हुआ रे। ये एक ही था क्या? हाँ हाँ, मैं डायरेक्ट डायरेक्ट। खेल हुआ है, डायरेक्ट खेल हुआ है। और ये बॉट को मारने की दौड़ लग गई है। हम्म। ओ भाई कहाँ घूम रहे हैं आके। आ रहे केड़ी एक बढ़ा रहे और सब। बंदा। केड़ी बढ़ा रहे। ये किधर है? ये तो जोन के बाहर है। ये बहुत दूर था रे। नहीं नहीं, एक ही मारा। बहुत दूर। एक और भी है यहाँ पे था। बंदा है शायद वो। हाँ बंदे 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 बंदे। Marked a location. हाँ बंदे। जहाँ से हम लोग है ना वही है। नीचे घरों में। वे। स्पॉट हो गया ना, मजा आया। नंबर 3 अच्छा ठीक। अबे हर जगह से मेरे को घेर के रखा हुआ उन्होंने। मैं आ रहा हूँ, पीछे आ रहा हूँ। मेरे पीछे बंदा है। पाकिस्तानी होते अलग है भाई सबसे। अंकल मजबूर। बोरा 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 वो Watch भाग out! रहा है। मेरे को कवर देते रहना अगर कोई जोन में पहुंच जाए तो। बे कुत्ती कब है गोली पर। प्रधान तू मुझे स्पेक्टेट कर कर तो हंसता अभी। जिस तरह से मेरा स्प्रे क्यों? जा रहा है, जिस तरह का स्प्रे जा रहा है मेरा अभी। कोई नहीं होगा। नाइस नाइस। बस जोन के बाहर कोई नहीं इंतजार कर रहा है। ये बंदे के स्मोक अलावा में तो ऐसे कोई नहीं है ढूंढ ना? स्मोक में। स्मोक में लोग है। कोई बंदे यहाँ पे। या नाइस। बंदे के अलावा हल्का गोली लगी। नंबर 3 को थोड़ी सांस आई, वरना अभी पेटी बन जाती। सही सही। ब्रो मेरे को बिठा दे हुए चलो। मेरे को थोड़ा। मैं हाँ। वो अपने अपने किट बता। और एक बड़ा है। तेरे कितने खेले हैं? 6। और ब्रो आपके? बैठो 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 बैठो।
सीधा बढ़ते हैं, कहीं ना कहीं उड़ ही जाएंगे। अरे आई गाड़ी मोस्टली टूटा है। मस्त लगाई, वो ऊपर जा गया। रही है। Watch out! रुकेगी रुकेगी रुकेगी, रुक गई रुक गई रुक गई। मोस्टर ट्रक के पीछे ही है। गिरा गिरा गिरा। Watch out! क्या हगाऊं मैं कोर के से डीपी के साथ। ब्रो मैं देता ले क्लोज है शेक में। आजा ब्रो आजा शेक में। एक मिनट ये यार तो कब है। तेरी माँ का ये रहा। एक मिनट बस, कुछ सबसे खतरनाक वाला करेंगे। ये मगर जो बात है नंबर 4 की लैंडिंग बहुत अच्छी थी। किधर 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 चल Watch out! वो रहा ऊपर। ये क्या ऐसे बस स्नाइपर। Marked a यार location. मैं नया नया जा रहा हूँ तो स्प्रे नहीं हो रहा मेरा। कितनी बॉडी आएगा ये। मैं बढ़ने लगा। अरे ये तो पहाड़ी से बाहर ही नहीं आ रहा है। तो ये मुझे सिर्फ डर रहे थे ना कि मैं आगे रहूंगा, वही गया। तो देखो मुझे भी लॉल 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 लॉल। अरे कोई मसला यार नहीं। आप हील करो मैं देखता हूँ। हील कह जोन रहा पे है, आना। हील कह रहा है निकलेगा। इसके पास ये घर के पीछे गया, ये ग्रीन वाले क्लॉक हाउस के पीछे। हाँ हील कर रहा है, हील बैटल कर रहा है, हील बैटल करेगा। मैं निकल रहा बोल के कंपेटिटिव खेल रहा है। मेरा पूरा हाथ शेक कर रहा है माँ की आँख। लो ओ बाबा, नाइस नाइस। ये लैंडिंग कैसे कराते हैं। ओके ब्रो, अल्लाह हाफिज। ओके ब्रो, अल्लाह हाफिज। सही है, मैं जो खुद